नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आयुष और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल फास्ट पोस्ट में। दोस्तों, इस वीडियो में आप सभी को एक ज़बरदस्त ट्रिक के बारे में बताऊंगा। उस ट्रिक को फ़ोन में यूज़ करके आपको बहुत मज़ा आने वाला है। दोस्तों, आपके पास कॉल आने पर एक ही रिंगटोन बजने से आप बोर हो चुके हो। इस वीडियो में आप सभी को एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिसके बाद अगर आपके पास कॉल आते हैं, कॉल आने पर आपको डिफरेंट रिंगटोन सुनने को मिलेंगे और आप खुद को रिफ्रेश कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आपने सही सुना। जैसे आपके पास कॉल आएगा, डिफरेंट अलग अलग रिंगटोन प्ले होंगे जिससे आप खुद को रिफ्रेश कर सकते हो और खुद को एंटरटेन कर सकते हो। अगर आप इस कमाल की ट्रिक के बारे में जानना चाहते हो, जरूर वीडियो को शुरू से एंड तक देखिए ताकि आपको सारी बातें समझ में आए और आप सही तरीके से इस ट्रिक को यूज करके खुद को रिफ्रेश रख सको। ज्यादा टाइम पास ना करते हुए चले दोस्तों, हम फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से हमारा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, जरूर से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और जिन्होंने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, यहाँ पर देखिए लाल रंग में सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब के ऊपर क्लिक करके जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में देखिए एक छोटा सा घंटी आइकॉन है, घंटी आइकॉन के ऊपर क्लिक कीजिए, ऑल के ऊपर क्लिक कर दीजिए ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो अपलोड हो आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। फिर आपको सीधा वीडियो के नीचे आना है कमेंट सेक्शन में और आपको यहाँ पर एक छोटा सा कमेंट करना है और यहाँ पर लिखिए बेस्ट रिंगटोन और यहाँ पर इसे कमेंट कर दीजिए। ये छोटा सा काम करना मत भूलना, जरूर से वीडियो के नीचे कमेंट कर देना। दोस्तों, अगर आप चाहते हो आपके फ़ोन पे कॉल आने पर अलग अलग रिंगटोन बजे, इसके लिए आपको एक छोटा सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा और एप्लीकेशन लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएगा, वहां से एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना। सबसे पहले इस एप्लीकेशन में आपको कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है, तभी जाके ये एप्लीकेशन प्रॉपर तरीके से आपके फ़ोन में वर्क करेगा। सबसे पहले यहाँ पर अलाउ कर दीजिए परमिशन, फिर आपको यहाँ पर इसे ऑन करना है, इसे ऑन कर दीजिए, बैक कीजिए, फिर आपको यहाँ पर गॉट इट के ऊपर क्लिक करना है, कॉल्स यहाँ पर ये ऑप्शन को ऑन कीजिए। इसे ऑन करने के बाद अलाउ कर दीजिए। अलाउ करने के बाद नीचे देखिए एक ऑप्शन है प्लेलिस्ट, यहाँ पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है प्लस आइकॉन के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर एक ऐड देखना होगा, तभी जाके आप यहाँ पर इस एप्लीकेशन की जो फीचर है उसे यूज़ कर पाओगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको एक ऐड देखना है, ठीक है, इसे अनलॉक करने के लिए। तो यहाँ पर मैं वॉच कर लेता हूँ एक ऐड। दोस्तों, पूरा ऐड देख लीजिए। ऐड देखने के बाद यहाँ पर इसे ऐड को कट कर दीजिए, ठीक है। कट करने के बाद आपको यहाँ पर जो भी आपको प्लेलिस्ट बनानी है उसका एक नाम डाल दीजिए। यहाँ पर मैं आयुष लिख दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपना नाम लिख लीजिए। फिर आपको यहाँ पर ऐड के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ये ऐड करना है, प्लस आइकॉन के ऊपर क्लिक करना है, इसे अलाउ कीजिए, ठीक है। और यहाँ पर देखिए सिलेक्ट मैनुअली आपको यहाँ पर क्लिक करना है और आपके फ़ोन में जितने भी यहाँ पर म्यूज़िक हैं, ठीक है, बस आपको यहाँ पर उसे सिलेक्ट करना है। अगर आप यहाँ चाहो तो ऑल गाने को भी सिलेक्ट कर सकते हो। देखिए सिलेक्ट ऑल आपको करना है और यहाँ पर देखिए सभी म्यूज़िक यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। फिर आपको यहाँ पर ऐड ट्रैक्स के ऊपर क्लिक करना है और ये सभी गाने यहाँ पर ऐड हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि ये प्लेलिस्ट में ऐड हो चुके हैं, ठीक है। अभी आपको यहाँ से बैक करना है, बैक कीजिए, ठीक है। और यहाँ पर होम पे आइए। होम पे आने के बाद आपको यहाँ पर देखिए सेट प्लेलिस्ट, बस आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर हमने आयुष के नाम से एक प्लेलिस्ट क्रिएट किया था, तो यहाँ पर बस आपने जो भी प्लेलिस्ट क्रिएट किया है उसे आपको सिलेक्ट करना है और जैसे आपके पास कॉल्स आएंगे, आपने जो भी यहाँ पर म्यूजिक सेट किया है, ठीक है, सिलेक्ट किया है, वो डिफरेंट म्यूजिक यहाँ पर रिंगटोन में बजेंगे। है ना बहुत ही कमाल का ट्रिक। दोस्तों, एप्लीकेशन लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, जरूर वीडियो के नीचे लाइक करना, दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर व्हाट्सएप में शेयर कर देना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।